अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद कहता हूँ सादी यूट्यूबर चैनल पे। आज की वीडियो है इकोलिंक EI7000 गोडा सर्वर जिसमें है, और अपना एक्सपीरियंस आपसे शेयर करता चलूँ। ये जो है ये AC DC 12 वोल्ट पे भी काम कर सकता है। तो लिया तो मैंने ये तकरीबन कोई 2 दिन पहले है, तो अपना एक्सपीरियंस मैं आपसे शेयर करता चलूँ इस रिसीवर के बारे में। इसको आपको खोल के दिखाता हूँ कि मेरा एक्सपीरियंस इसके कैसा रहा है। तो सबसे पहले मैं आपको रिसीवर का फ्रंट पैनल दिखा देता हूँ, जो कि ये इसका फ्रंट पैनल है, और ये इसका रिमोट है। रिमोट भी देख लें, कवर हटाता हूँ। तो जी ये इसका रिमोट है। इसके अलावा जो है डब्बे में सिर्फ ये इसका सिम वाला एंटीना है, जिसे आप सिम के थ्रू लाइन कनेक्ट कर सकते हैं, अपना गोडा सर्वर कनेक्ट कर सकते हैं। तो जी ये इसका फ्रंट का पैनल है, फ्रंट का व्यू है। फ्रंट पे इन्होंने USB दी हुई है, और साथ ही इन्होंने वॉल्यूम, चैनल अप डाउन के बटन हैं, और साइड पे इनका मॉडल नंबर है। और पीछे जो दिया गया है, इसको मैं थोड़ा सा फोकस इसका सही कर लूँ। पीछे जो दिए गए जी LNB इन है, LNB आउट है। इसके अलावा जी ये आ गई HDMI केबल। इसके अलावा ऑडियो वीडियो और USB और अडोप्टर जो DC है, और इसके साथ ही सिम वाली जगह, और ये पावर का बटन है। तो जी इसका जो एक्सपीरियंस है मेरा, तो अच्छा नहीं रहा, क्योंकि जो सर्वर है, गोडा सर्वर है, वो एयरटेल पे और 88 पे काफ़ी फ्रीज़ कर रहा है। तो उसमें मैंने लिया तो था, मैं बल्कि आपको इसका एंटीना भी लगा के दिखाता हूँ और सिम भी डाल के दिखाऊंगा। तो मैंने उसको लिया तो था, लेकिन गोडा सर्वर में मुझे इसलिए मज़ा नहीं आया क्योंकि जो इसका चैनल है, ख़ास तौर पे 108 के और 88 के काफ़ी फ्रीज़ कर करके इसमें चल रहे हैं। तो सिम पे भी मैंने ट्राई किया है, वाईफाई पे भी ट्राई किया है, लेकिन सर्वर में कोई फ़र्क नहीं पड़ा। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इसकी जो सर्वर, गोडा सर्वर है, वो कैसे काम कर रहा है और कितना फ्रीज़ कर रहा है मेरे पास। तो ओवरऑल रिमोट भी बहुत ही हल्की क्वालिटी का रिमोट है, इतना कोई ख़ास नहीं है, बहुत ही हल्का सा रिमोट है ये। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं मज़ीद इससे